हाय फ्रेंड्स, आज मैं फिर से एक नया वीडियो लेकर आया हूँ जो कि स्नोरिंग की समस्या को दूर करने में इसमें बताई गई मेडिसिन आपको मदद करेगी। दोस्तों, बहुत सारे लोगों में खराटे की समस्या होती है। खराटे तो सभी लोग लेते हैं, मगर कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनके खराटे जो होती है वो ऊंची साउंड में होते हैं। तो ये सब समस्या को दूर करने के लिए मैं आज 3 मेडिसिन बताऊंगा, जो कि पहली मेडिसिन 3 मेडिसिन का कॉम्बिनेशन होगी, दूसरी मेडिसिन सिंगल मेडिसिन होगी और तीसरी मेडिसिन पेटेंट मेडिसिन होगी। दोस्तों, मैं सभी मेडिसिन का पिक मैं आपको लगा दूंगा। दोस्तों, खराटे की समस्या होने के बहुत सारे कारण होते हैं। अगर आपके नाक में मांस बढ़ गया, नाक में घाव है, तो भी आपको खराटे की समस्या हो सकती है। वृद्ध व्यक्तियों में अगर पुराने खांसी जुकाम है तो भी आपको खराटे की समस्या हो सकती है। दोस्तों, अगर आपको नाक में पॉलिप है और साइनस की समस्या है तो भी आपको खराटे की समस्या आ सकती है। दोस्तों, खराटे बहुत इतने ऊंचे साउंड में होती है जो कि पास में सोए हुए व्यक्ति को भी सोने में बहुत दिक्कत होती है, वो सो नहीं पाते हैं। यहाँ तक कि बगल के रूम में भी व्यक्ति जो सोते हैं उनको भी खर्राटे की आवाज़ से सोने में दिक्कत होता है। तो ये सभी समस्या के लिए मैं बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन बताऊंगा। दोस्तों, खर्राटे जो होती है शल्य क्रिया से भी ठीक हो सकती है, मगर सभी खर्राटे की समस्या शल्य क्रिया से नहीं ठीक हो सकती है, ऑपरेशन से नहीं ठीक हो सकती है। लगभग 8 से 8.5% व्यक्तियों की खर्राटे की समस्या शल्य क्रिया यानी कि ऑपरेशन से ठीक हो सकती है। जिस ऑपरेशन का नाम मैं बता दूं बहुत लंबी चौड़ी है और इसका नाम मैं आपको स्क्रीन पे भी लगा दूंगा, और अगर इस उच्चारण में कोई गलती हो तो थोड़ा सपोर्ट कीजिएगा। दोस्तों, इस ऑपरेशन का नाम है इवो लेपेलोडोफ्रेंजियोप्लास्टी। तो ये है शल्य क्रिया का नाम। दोस्तों, मैं मेडिसिन पे चलता हूँ। दोस्तों, पहला मेडिसिन 3 मेडिसिन का कॉम्बिनेशन है, जो कि फर्स्ट मेडिसिन चाइना 30 है, जो कि बच्चों की स्नोरिंग में बहुत अच्छा काम करता है। सेकेंड मेडिसिन है हिपोंजिनम 30। दोस्तों, यह भी ऊंची आवाज़ में जो खराटे लेते हैं, जिन वृद्ध व्यक्तियों में पुरानी खांसी इसकी समस्या होती है, जुकाम की समस्या होती है, उनमें यह बहुत अच्छा काम करता है। जिनके नाक में घाव भी हैं तो उनमें यह बहुत अच्छा काम करता है। दोस्तों, तीसरी मेडिसिन है लेमना माइनर 30 पोटेंसी में, जो कि नाक में पॉलिप बढ़ा और साइनस की समस्या है, मांस बढ़ा हुआ है, तो इसमें भी यह बहुत अच्छा काम करता है। दोस्तों, ये तीनों मेडिसिन को एक साथ बराबर बराबर मिलाना है और 2 बूंद सुबह में, 2 बूंद दोपहर में और 2 बूंद रात में लेना है। चाइना 30, हिपोंजिनम 30 और लेमना माइनर 30 तीनों मेडिसिन को एक साथ मिला देना है और 2 बूंद सुबह दोपहर शाम इसे सेवन करना है। दोस्तों, दूसरी मेडिसिन है ओपियम 200, जो कि स्नोरिंग की समस्या में यह बहुत मदद करती है, इसे जड़ से ख़त्म करने में। अगर साथ ही आपको कब्जियत की समस्या भी है, कॉन्स्टिपेशन भी है, तो उसे भी यह दूर करती है। तो दोस्तों, ओपियम 200 को आपको 2 बूंद सुबह सुबह लेना है खाली पेट। तीसरी मेडिसिन है स्नोरी ड्रॉप। दोस्तों, ये है स्नोरी ड्रॉप, जो कि एलन कंपनी की आती है। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है स्नोरिंग के लिए। दोस्तों, यह सभी मेडिसिन आपको किसी भी होम्योपैथिक होलसेलर के पास आपको आसानी से मिल जाएगी। मैं सभी मेडिसिन का पिक मैं आपको स्क्रीन पे लगा दूंगा। दोस्तों, यह सभी मेडिसिन को आपको 3 से 4 महीने तक सेवन करना है। 3 से 4 महीने में आपकी ये खराटे की समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों में शेयर करें।
मैं इसी प्रकार के और भी नए वीडियो लाता रहूँगा। दोस्त, जय हिंद, जय भारत।